हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बात करने वाले हैं डीसी कॉमिक्स की दो मूवीज़ के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स, क्या है वो देखते हैं। पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, आप क्रिस्टीना हॉर्सन को तो जानते ही होंगे, जिन्होंने इसी साल बम्बल बी की मूवी को डायरेक्ट किया है और वो अब अपना नाम बनाना चाहती हैं हॉलीवुड में, क्योंकि उनकी बम्बल बी मूवी काफ़ी अच्छे तरीके से डायरेक्ट की गई, जो कि ट्रांसफार्मर्स मूवी का प्रीक्वल था जो इसी साल रिलीज़ की गई। जी हाँ फ्रेंड्स, बम्बल बी मूवी ट्रांसफार्मर्स का प्रीक्वल ही था। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि बम्बल बी मूवी सिनेमाघरों पर अच्छा बिजनेस कर रही है और वो एक्वामैन के साथ ही रिलीज़ की गई थी। बम्बल बी मूवी की डायरेक्टर को डीसी कॉमिक्स के वार्नर ब्रूस ने दो मूवीज़ का प्रोजेक्ट दिया है, जिनमें से एक मूवी बैटगर्ल है। जी फ्रेंड्स, अब डीसी के यूनिवर्स में बैटगर्ल मूवी भी बनेगी और इस मूवी को खुद डायरेक्ट करेंगी हमारी क्रिस्टीना हॉर्सन, जिन्होंने बम्बल बी मूवी को डायरेक्ट किया है। जी फ्रेंड्स, बैटगर्ल की मूवी हमें फ्यूचर में देखने को मिलेगी, ये बात वार्नर ब्रूस ने कन्फर्म कर दी है। और फ्रेंड, जो दूसरी मूवी है जिनको वो डायरेक्ट करने वाले हैं, उस मूवी का नाम बर्ड्स ऑफ प्रे है। जी फ्रेंड्स, बर्ड्स ऑफ प्रे को अब क्रिस्टीना हॉर्सन ही डायरेक्ट करेंगी, क्योंकि वो एक अच्छी डायरेक्टर हैं और बर्ड्स ऑफ प्रे डीसी की काफ़ी बड़ी मूवी होने वाली है, जिसमें हमें काफ़ी फीमेल सुपर हीरोज़ दिखने वाली हैं। फ्रेंड्स, बर्ड्स ऑफ प्रे में हमें हार्ली क्विन बैटगर्ल साथ में टीम अप करती हुई भी दिखाई देंगी, जो कि 2020 को रिलीज़ की जाएगी। जी फ्रेंड्स, इस मूवी का डीसी के फैन बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं और अब फ्रेंड्स वार्नर ब्रूस ने उन्हें बैटगर्ल की मूवी का भी बता दिया है। तो फ्रेंड्स, अब फैंस की इंटरेस्टिंग काफ़ी बढ़ गई है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फ्रेंड्स।